सर्दी, खांसी और जुकाम कभी-कभी ये तीनों बीमारियां हमें एक साथ लग जाती हैं। ऐसे में घर पर बिल्कुल आसानी से इसका इलाज किया जा सकता है। 10 तुलसी के पत्ते, 4 लौंग, 1 गिलास पानी में तब तक उबालें तब तक वो आधा न रह जाए। अब इसे छान कर चाय की तरह पिएंगे तो दोस्तों दिन में 2 बार ही करने से आपका जुकाम और सर्दी, खांसी और जुकाम तीनों ही बीमारियां दूर भाग जाएंगी दोस्तों। इस वीडियो को इतना शेयर करें कि और लोग भी इसका फायदा उठा सके। बिल्कुल आसान है। बलगम वाली खांसी या किसी भी तरह खांसी को दूर करने के लिए घरेलू आसान उपाय। दोस्तों आपको कुछ इलायची लेनी है, कुछ लौंग लेनी है और ये दालचीनी की स्टिक लेनी है। आप इन सबको खूब चाय की तरह उबालें और उस पानी को अगर छान के पिया जाए तो आपकी बलगम वाली खांसी या अन्य प्रकार की खांसी जितनी भी है उन सब में बहुत राहत देखने को मिलती है। ये घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खा है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।